हेलो दोस्तों, मैं हूं ओनोप। आप लोग देख रही है मेरा यूट्यूब चैनल मैकेनिकल ओएनटी। तो आज मैं ऐसी एक बाइक लेकर आया हूं जो सिर्फ बिना फ्यूल के चलता है। चार्ज देने पर वो चलेगी। बहुत कुछ फीचर्स देखने के लिए भी मिलेगी और एक्स्ट्रा माइलेज भी देगी। ये बाइक सिर्फ चार्ज देने पर चलती है। क्या दोस्तों, आप लोग मेरा चैनल में नहीं हो तो लाइक, शेयर, सब्सक्राइब करना मत भूलिए। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिए। वन टाइम चार्ज देने पर ये बहुत माइलेज देगा।